वालेकुम फ्रेंड्स। अब मैं फिर से आ गया। अब मैं पीछे मेरा व्लॉग डाला था। ठीक है, आज मैं खेलने वाला हूँ एक मज़ेदार का गेम। ये मेरा पसंदीदा गेम है, बहुत रियल है। आपको आवाज़ आ रही होगी ट्रक की पीछे से ना। मैं आपको ट्रक दिखाता हूँ, आपको लगेगा मेरी नॉर्मल सी ट्रक होगी, कुछ कलर शलर कुछ भी नहीं होगा। अभी देखें मेरा ट्रक, ये ये मेरी ट्रक है। ट्रक समझते हैं ना भाई, ट्रक क्या बोलती है, किसको बोलते हैं ट्रक। ये मेरा डॉन है, इसका नाम मैं रखा हुआ है डॉन। देखिए अंदर से भी आपको बहुत अच्छी लग रही है, लाइटें भी शाइटें भी इतने अच्छे लगाए मैंने। पूरी ट्रक देखी मेरी, इसकी ट्रक नहीं है, ये है मेरी डॉन है। अभी जाएंगे हम डीवीडी करने के लिए। चलो भाई, सामान हम बैठ गए अंदर। चलो फ्रेंड्स देखिए, हम अंदर बैठ गए। पहले हम टायर को नीचे उतारेंगे। अब मैं आपको अंदर से दिखाता हूँ मेरी ट्रक कैसी है। ये देखें, अंदर से मैंने पूरी बनाई हुई अपनी ट्रक को, पूरी खतरनाक बनाई हुई मैंने अंदर से। अब इतनी बातें नहीं करते, ठीक है, अब चलते हैं सफ़र में। मेरी अच्छा ये बंद कर लेते हैं, लाइटें खोली जाएंगी। लाइट ही में मार सकते हैं भाई, कोई रास्ता नहीं दे तो। अच्छा डी में डालो, हाँ ये सामान हिलता भी है। चलो यस, अब यहाँ से लेंगे हम डिलीवरी। मैं सोचा भारी सामान लूँ मैं आज। नहीं, हाँ ये ले। अरे नहीं ले सकते। अच्छा फिर ये नहीं, भारी सामान ही ले सकते। नहीं अच्छी यार, नंबर 1 में तो नहीं। चलो ये ले लेते हैं, सही रहेगा। चलो चलते हैं। यस, मेरे पास 2 ट्रक्स हैं। अभी मेरा डॉन है, दूसरा भी है। ये डॉन से भी वो अच्छी है। चलो भाई, ये सामान आ गया। पहले बाहर से करते हैं। मेरी ट्रक आपको इतनी अच्छी लग रही है ना, मुझे बहुत तो लग रही है, मुझे बहुत लगती है अपनी ट्रक अच्छी। दादा अभी अच्छा ही नहीं लगा। रुको रुको रुको, ये मिलने के बाद मिलता हूँ आपको। तो फ्रेंड्स सामान लग गया है। मैं इसको बाहर से नहीं चलाऊंगा, इसको मैं अंदर से चलाऊंगा। ट्रक को मैं बाहर से नहीं चलाता, मुझे मज़ा ही आता बाहर से चला के ना। मुझे अंदर चलाने में मज़ा आता है। अब अंदर करते हैं इसको। हाँ बाहर से तो देख ली होगी, मैं तो बाहर से देख ली होगी कैसी लगी है, खतरनाक। हॉर्न भी है। अब चलता है। चलो चलो चलो, दरवाज़ा खोलो भाई। सिम सिम, दरवाज़ा खुल गया। सिम सिम, एलईडी भी लगे हुए, मोबाइल भी लगे हुए। चलो भाई, अब मज़ा आएगा। मेरी ट्रक तो सही है, सो जाता है थोड़ा सा ना। एक मिनट, यहाँ पे ना ट्रक को पार करके जो सो जाता है। अरे तुम तो यहाँ जाओ पूरा। चलो ट्रक को स्टार्ट करते हैं। अब ये पूरा सामान घूम गया मेरा तो। अरे ये क्या हो गया। लाइट खोलो।
पूरे घुमाइए मेरे ट्रक को। देखिए सामान इतना अच्छा हिलता है, मजा आता है देखने में। आज हम लोग 2 डीवीडी करेंगे। आज ये मेरा डॉन है, ये मेरा डॉन है, ये मेरा प्यारा सा डॉन। मैंने उसको ऐसा बनाया है डॉन को। बहुत पैसे लगे डॉन में। रेड लाइट फ्रेंड्स, आप ज़रूर रेड वर्ड क्या गेम हो क्या रियल हो, आप ना रुका करें, गेम भी रुका करें। ऐसे आदत बनती है गेम में रुकने। मैं तो ज़रूर रुकता हूँ, क्या GTA 5 हो कुछ भी गेम, मतलब GTA 5 को छोड़ो, ये तो मज़ा आता है इसमें तो गाड़ी चलाने में। कुछ भी हो बस आप ना नहीं तोड़ा करो। ग्रीन लाइट हो गई तो कुछ भी टाइम लगे, बस 5 मिनट में क्या 2 सेकंड में क्या 2 मिनट में ग्रीन लाइट हो जाती है। भाई मुझे तो आदत है भाई, मुझे दिन नहीं चाहता मैं रेला तोड़ूँ। मुझे तो मज़ा आ रहा है। अगर अभी सुबह होगी ना, आपको सुबह भी और अच्छी लगेगी ये गाड़ी। ओ ये मेरी डॉन, इसका नाम तो मेरा डॉन है भाई। जल्दी से सुबह हो जाए ना, फिर सुबह और भी अच्छी लगती है डॉन। प्लीज़ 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 ये वाली वीडियो में भी आप व्यूज़ लेके आए। आप मुझे इतना प्यार देना, थैंक यू सो मच। आप मुझे 1000 सब्सक्राइब कर दिए, कंप्लीट हो गए। और आपको हैप्पी न्यू ईयर, आपको नया साल मुबारक हो बहुत बहुत। आपको नया साल मुबारक हो बहुत बहुत, मुझे भी हो। आप मुझे कमेंट करना हमें छुट्टियों में क्या क्या किया। मंडे सबके स्कूल खुल रहे हैं अब तो। हाईवे में ट्रक चलाने में मज़ा आता है, इसमें अलग से मज़ा आता है ट्रक चलाने में। यार जगह छोड़ो यार, छोटी सी जगह छोड़ो। मुझे भगाने में बहुत मज़ा आता है। मेरा तो पैसा बहुत है भाई गेम में। अरे अम्मा लग गई। सॉरी भाई, आओ कुछ हुआ तो नहीं। जाओ भैया। यार मैं मैं जो तेज नहीं होता ना गाड़ी में, ट्रक बहुत तेज चलाता हूँ। बस मेरी डॉन किससे डरता नहीं है। मेरा डॉन ऐसा है ना। और डॉन की शक्ल देखो अपनी, ये देखो मेरी शक्ल। डॉन बोल रहा है भाई मेरे फ्रेंड को इनकी शक्ल दिखाओ। देखो मेरी डॉन की शक्ल कितनी प्यारी है। कैसे कलर की है मुझे भी पता। देखिए इतनी प्यारी है। आगे से घूमना है भाई, ठीक है भाई अभी घूम जाते हैं हम भी। एरे गिटा मारो। ओ मतलब मेरा मतलब क्या लाइट मारो आगे। ये बात को ग्लो कर रही, ये बस मेरी जो ज़बान चूड़ी से है, क्या बोले इसको भी। अरे सही जा रहा हूँ ना? हाँ सही जा रहा हूँ। मुझे ना यहाँ पे घूमना है। फाइनली हाईवे में आ गए। अब देखना फ्रेंड्स, हाईवे में ऐसी भागेगी मेरी ट्रक, आप सोच कर हैरान। मेरा डॉन, मैं ट्रक क्यों बोल रहा हूँ बार बार, ये मेरा डॉन है। चल डॉन दिखा लो अपना जलवा, मैं कैसा भागता हूँ। मैं आपको यहाँ से भी दिखा देता हूँ मेरी ट्रक कैसी है। चल डॉन भागो ना यार, क्या कर रहे हो? अब यही होता है मेरे गेम में, घुसते हैं अंदर ट्रक लेकर।
आपको पीछे मेरी आवाज आ रही है टीवी के, इसको ग्रो करें। बस मेरा भाई जो था पागल हो गया है। और बस आप मेरी आवाज सुने। देखिए 57 स्पीड पे पहुंच गई मेरी डॉन। देख रही है मेरे डॉन की शक्ल। डॉन 1 मिनट के लिए लाइटर मारना मेरे फैंस के ऊपर। ये देखो भाई मेरा डॉन इतना प्यारा है। लाइटर मारो फिर से। अभी देख के मेरा डॉन लाइटर मारेगा आपके ऊपर। देख रहे हैं भाई मेरा डॉन। भाई मेरा डॉन बोल रहा है प्लीज सब्सक्राइब कर लो अफान को। अरे गाड़ी वाले क्या कर रहा है? मेरा डॉन बोल रहा है प्लीज अफान को सब्सक्राइब करो। देखो लाइटर मार रहा है ये आपके ऊपर। बोल रहा है सब्सक्राइब कर लो भाई मेरे प्यारे भाई को। देख रहे हैं भाई मेरा डॉन इतना सुपरमैन है। अभी तो कुछ भी नहीं है। एक और भी मेरे पास ट्रक है। ये तो भाई डॉन से बहुत प्यारा है। डॉन से बहुत प्यारा है। घटा बारिश हो रही है हल्की हल्की हल्की। यार मेरा डॉन अंदर घुस गया। यार मेरा डॉन लाइटर मारो इनको बोलो सब्सक्राइब करो भैया अफान को। देखो लाइटर मार रहा है ये आपके ऊपर। मेरा डॉन बोल रहा है सब्सक्राइब करो अफान को जल्दी से जल्दी। देखो ऊपर रेड लाइट है ना मेरे डॉन की, इसका मतलब मैं सब्सक्राइब करो। देखो मेरा डॉन बोल रहा है सब्सक्राइब करो अफान को जल्दी से जल्दी करो जल्दी। इसमें 1 के लाइक कर दो प्लीज फ्रेंड्स। इसमें 1 के लाइक कर दो। देखो बोल रहा है ये मेरा अफान के चैनल में 1 के लाइक कर ले। 1 के प्लीज 1 के लाइक। बारिश हो रही है नहीं? हो रही है। अरे भाई मुझे पेट्रोल भराना है। पेट्रोल खत्म हो रहा है मेरा डॉन का। मेरा डॉन लाइटें मार रहा है प्लीज सब्सक्राइब कर लो। आपको वो लाइटें मार रहा है मेरा डॉन। मुझे पेट्रोल भी भराना है फिर ट्रक में। मैं और ट्रक को बोल रहा हूँ डॉन है ये मेरा डॉन। मेरा डॉन है ये। तो पेट्रोल पंप आ जाए मैं सीधा पेट्रोल भराऊंगा पहले। लगता पेट्रोल पंप आ गया। नहीं पेट्रोल पंप नहीं है। अरे भाई भीड़ कैसे चमक रही है। देखो 90 की स्पीड में चला गई भैया मेरी डॉन। 90 स्पीड में चला गया है। हल्के में ही लो मेरे डॉन को। डॉन लाइटें मारना 1 मिनट के लिए। ये मेरा प्यारा भाई मेरा प्यारा दोस्त है मेरा प्यारा भाई है ये डॉन माय डॉन। देखे भाई मेरा डॉन चला गया 100 स्पीड पे। क्या समझते हो मेरे डॉन को? 102 103 स्पीड माय डॉन। क्या कर रहा है गाड़ी वाला? और मैं अपनी ब्लॉग से ले रहा हूँ। इसके बाद ना ये डिलीवर करने के बाद ना मैं आपको मिलाऊंगा मेरी एक और ट्रक। इसका नाम तो अलग है। ये डॉन से भी बहुत अच्छी है बहुत प्यारी है।
मेरे डॉन से भी वो अच्छी है, मैं अभी आपको दिखाऊंगा। अरे नहीं नहीं, ये पूछ क्या बाहर बैटबॉल खेलने क्या नहीं खेलने। ये मेरे डॉन से भी बहुत प्यारी है। बेटा इतने स्पीड बच गया, टक्कर तो हुई है यार। रात का टाइम में कुछ दिख रहा भी नहीं है मुझे, इतना अंधेरा है। भाई सही जा रहा हो ना भाई? हाँ सही जा रहा हूँ, सही जा रहा हूँ। सही जा रहा हूँ, सही जा रहा हूँ, सही जा रहा हूँ, सही जा रहा हूँ। रोशनी भी रेड लग रही है, रेड। मेरा तो इतना प्यारा बच्चा है, बट टक्कर क्यों हो रही है मुझे ये मैं समझ नहीं आ रहा। प्लीज आपको मेरी वीडियो अच्छी लगती है ना, प्लीज यार लाइक करें, सब्सक्राइब भी करके जाए। मेरा डॉन आपके पास लाइट है इसीलिए मार रहा, बोल रहा है। अफाम को सब्सक्राइब करो, लाइक भी करें प्लीज प्लीज प्लीज। 2K करा दे जल्दी से, 2K नहीं 1 लाख सब्सक्राइब करा दे। इसके बाद ना मैं आपसे मिलूंगा सबसे। बादशाहों के दरवाजे बंद हो चुके हैं, वह बाबू का मफरूह है या रब, ए रब आपका दरवाजा खुला है। वह हालात प्लीज यार, हर महबूब अपने महबूब के साथ है इस वक्त। वह हाजा मकामी बैन यदैक, या अल्लाह हियर आई एम बिफोर यू। ए अल्लाह मैं आपके सामने हाजिर हूँ। इस दुआ को नोट कर लो। मेरे को मेरा डॉन होड़ा मार रहा है, बोले प्लीज सब्सक्राइब करना है मेरे अफान भाई को। देखो होड़ा मार रहा है आपको। देखो बोल रहे सब्सक्राइब करो अफान को। 1K सब्सक्राइबर्स अभी भी नहीं पहुंच गए। तुम जाओ यस, कितने है भाई की जगह पे? भाई करना मुझे झूठा ला दो। ये बट्टा करो जो भाई लगता है कहीं घूमना है। ये वाले दो यार, मुझे झूठा वाला लो, ये वाले दे दो। हाँ यहाँ पे घूमना है हल्का। अच्छा मैं SP हल्की कर दी पे, पेट्रोल पंप क्यों नहीं आ रहा? भाई पेट्रोल पंप नहीं आ रहा, पेट्रोल पंप नहीं आ रहा। यार मेरे भाई बोटन कर रहे हैं फ्रेंड्स। यार फ्रेंड्स मुझे लग रहा है मैं शीशे में देख रहा हूँ ऐसा कोई गाड़ी मेरे पीछे कर रही है। बहुत अच्छी लग रही है, इससे भी अच्छी एक और मेरी ट्रक है, इससे भी अच्छी है।
डॉन तो भाई डॉन है, और दूसरी वाली दूसरी है। दोनों भाई बहन। ओ मैंने गलती से भाई बहन बोल दिया। समझे, ये दोनों भाई बहन है, ये भाई है ये बहन है। आप समझ गए होंगे मैं क्या बोलना चाह रहा हूँ। बस ये भाई है, डॉन भाई है, दूसरी वाली है ये इसकी बहन है। बस आप गैस कर कौन सी ट्रक है। सबसे अच्छी इसकी बहन है। बस डॉन भी अच्छा है, बस डॉन की शक्ल बहुत अच्छी है। तो ये पेट्रोल पंप भी नहीं आ रहा कसम से भाई, पेट्रोल पंप कहाँ चला गया। तुमने घर अच्छे पे गए ना, आप बोलो नहीं तो बताए ना। हाय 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 हाय। फिर आपको पता है एक दफा क्या हुआ। ये डॉन देख रहा आपको मैं चला रहा हूँ। मैं डीवी करने गया था बहुत दूर शहर से बाहर भी, ठीक है, 1 घंटे का सफर था। तो फिर क्या हुआ, पेट्रोल बिल्कुल भी नहीं था। मैं डीवी लेके जा रहा था, पेट्रोल बिल्कुल भी नहीं था। कच्चे रोड थे, ये तो रोड ऐसी है ना, कच्चे रोड। पेट्रोल पंप है ना, नहीं पेट्रोल पंप तो नहीं लिख रहा मुझे, नहीं पेट्रोल पंप नहीं है यार। तो कच्ची रोड थे, पेट्रोल बिल्कुल नहीं था। मेरे डॉन को डॉन यार चोसा बर्दाश्त कर ले मेरा डॉन। बस पेट्रोल बस आटा होगा। कच्चा रोड था, कच्चा रोड था। तो बिल्कुल कच्चा रोड था। फिर मैं रोड में पहुंचा, ऐसे मेरे बाहर रोड है, ऐसे मैं रोड में पहुंचा तो मैं शुक्र हाईवे आ गया। हाईवे में ज़रूर आएगा पेट्रोल पंप। तो मैं गया, पेट्रोल बिल्कुल भी ख़त्म। पेट्रोल तो ख़त्म हो गया था, बिल्कुल भी नहीं था पेट्रोल। फिर पेट्रोल पंप आ गया। मैंने बोला वाह ओपी डॉन, क्या तुमने दिखाया पर जलवा। चलो फिर सुबह भी होने वाली है अब तो अपना फिर इसको मैंने वॉच किया, बहुत गंदी हो गई थी, लेकिन अभी भी गंदी है बहुत। अबे कितना बड़ा रश है, ये आगे क्यों नहीं जा रही, अब जा रही है। बहुत लंबा रश है। फिर इसके बाद मिलता हूँ आपको रश खत्म के बाद। तो फ्रेंड्स देखिए, बस मैं चौसा आ गया, बस ये आगे ट्रक है, बस ये नहीं चल रही, हॉर्न हमारा लाइट है मारो नहीं निकल रही। तो फ्रेंड्स सुबह भी हो गई, अब तो पूरी रात बिगड़ गई। अरे बंद क्यों कर रहे हो भाई, खोलो। वेरी गुड, पूरी रात खत्म। पेट्रोल पंप नहीं आ रहा कसम भाई, मेरा डॉन के लिए पेट्रोल पंप क्यों नहीं आ रहा भाई। पेट्रोल पंप तो बिल्कुल भी नहीं आ रहा फ्रेंड्स, अब आ जाए। ये तो फ्रेंड्स देखिए सुबह भी हो गई अल्हम्दुलिल्लाह। रात को इतना अंधेरा था। अब देखना फ्रेंड्स, अब बिल्कुल भी टक्कर नहीं होगी। अब बस अब सुबह है ना, अब बिल्कुल टक्कर। कितनी गंदी हो गई मेरा डॉन है। डॉन कैसे हो, बहुत गंदे हो गए तुम, बहुत ही गंदा हो गया मेरा डॉन। तो आगे से घूमना है भाई। फ्रेंड कब पहुंचेंगे, चलो कोई बात नहीं, घूम जाते हैं। हमारा क्या नाम है भाई बाबा, आराम से स्पीड कम। चलो यार प्लीज भाई, चलो चलो पूरी घुमानी है। यहाँ पे पूरी घुमानी है। चलो अब सीधा रोड है,
क्या मौसम हो रहा है, सुबह का वक्त है, सुबह का वक्त है। मेरा डॉन भी थक गया होगा चल के। मेरा डॉन चल के थक गया होगा क्योंकि पार्टी में हम पहुंचने वाले हैं। प्लीज़ आपको मेरी वीडियो अच्छी लग रही है प्लीज़ लाइक करके जाएं और सब्सक्राइब भी करें और कमेंट भी अच्छे करें। मैं पाकिस्तान की व्यू डालता हूँ, पीछे गाना डाल देता हूँ, इसमें तो बहुत ही व्यूज़ आते हैं। माशाल्लाह माशाल्लाह माशाल्लाह, सुभान अल्लाह। ऐसा व्यूज़ मुझे देखते रहे और आप मुझे दिल भी देखते हैं, प्यार बहुत दे रहे हैं आप, ऐसे मुझे प्यार देते रहे, ठीक है। और अभी बस पहुँचने वाले हैं, बस जब पेट्रोल पंप मिल जाए, मुझे जब पेट्रोल पर आना है यार। मेरी रानी और मैंने क्या बोल दिया यार? नहीं कुछ भी नहीं, ये बात को छोड़े, कुछ भी मैंने गलती से कुछ बोल दिया ऐसे, बस मेरे दिमाग में उल्टी सीधे बातें आती रहती हैं, छोड़ो। बस मेरा डॉन सही चल रहा है, छोड़ो। ब्रेक खोलो, वेरी गुड। चलो भाई, सुबह का टाइम हो रहा है, कोई भी नहीं है। कोई भी नहीं है। पेट्रोल, मुझे पता है पेट्रोल नहीं है, देखो लो आ रहा है फ्यूल। मैं क्या करूं, पेट्रोल पंप आ रहा नहीं है। पेट्रोल पंप आ रहा नहीं है बिल्कुल भी भाई। अबे भाई, मेरा एयरबड की चार्ज, मेरा एयरबड का चार्ज भी खत्म हो रहा है। देखो मेरी ट्रक कितनी तेज भाग रही है। ओए ब्रेक गया। ओह शिट, इतना गंदा एक्सीडेंट हो गया। 140 की स्पीड में भाग रही ट्रक। कैसे सूरज से आगे? हाँ भाई, इतना गंदा हो गया, मेरी ट्रक भी बंद हो गई। नहीं मैं, ये क्या हो गया था अभी? कितनी स्पीड में भागी। भाई बहुत सारी स्पीड थी इसकी। एकदम से मेरे ट्रक को क्या हो गया, इतनी स्पीड में चला गई भाई साहबा। ओ भाई, कब पहुंचेंगे यार, मैं देख लेता हूँ। अरे बस पहुंचने वाले हैं यार। फ्रेंड्स, अभी मेरा एयरबड का चार्ज खत्म हो रहा है। ऐसा करते हैं, मैं कल दूसरी ट्रक की बनाऊंगा। कल मैं डॉन की नहीं बनाऊंगा। डॉन का तो हो गया, डॉन का तो वीडियो हो गई। अब मैं कल दूसरी ट्रक लेके आऊंगा, ठीक है। अब कल दूसरी ट्रक का अभी भी नहीं वीडियो देखना, ठीक है। मेरा एयरबड का चार्ज भी खत्म हो रहा है अब तो। आराम से अफान, आराम से। वो मैं वापस यहाँ तो नहीं आके कीचड़ में, कच्चे रोड में। मुझे तो ये लग रहा है, हाँ देखा, कच्चे रोड में आ गया। ये कौन सा रोड जा रहा है भाई? कच्चे रोड में आ गया मैं। पेट्रोल भी नहीं है।
बहुत कच्चा रोड है। बहुत ही कच्चा रोड है। बहुत ही कच्चा रोड है भाई, आराम से आनी पड़ेगी मुझे तो। मुझे कहीं पेट्रोल पंप मिला नहीं यार, मैं पेट्रोल भरा देता। बिल्कुल भी पेट्रोल नहीं है मेरी डॉन के अंदर। बहुत ही कच्चा रोड है। अरे यार टक्कर क्यों हो रही है? बहुत ही कच्चा रोड है फ्रेंड्स, बहुत ही कच्चा रोड है। फाइनली फ्रेंड्स मैं पहुंचने वाला हूँ और मेरे यहाँ मुझे टेंशन हो रही है डॉन की। बताऊँ क्यों? इसका पेट्रोल बिल्कुल ख़त्म हो गया है और मैं डॉन को चलाऊंगा, फिर इसका पेट्रोल कहाँ से लाऊंगा? ओ भाई डॉन, माय डॉन, तुम सही हो ना भाई? अबे आराम से भाई, तुम नीचे नहीं गिर जाना। फाइनली फ्रेंड्स पहुंच गए डॉन को लेकर। बहुत हिल रही है ट्रक। भैया हमको नहीं सोना। कहाँ जा रहे? ये रोड आ गया है? कहाँ जाना है? अच्छा ये रहा, नीचे जाना है। यहाँ कहाँ जाओ? नीचे आगे रोड है नहीं, यहाँ से नीचे। चलो चलते। नहीं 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 नहीं, डर लग रहा है। फ्रेंड्स ये क्या हो गया? नीचे आ रहे, देखो आपको नीचे दिख रहा होगा। नीचे जाना है मुझे, देखो नीचे कैसे जाऊंगा? आगे कुछ है नहीं, आगे रोड है। फ्रेंड्स कुछ तो गड़बड़ हो गई। आगे क्या पेट्रोल पंप है क्या? नहीं तो आगे तो कच्चा है। सब सो रहे। आगे तो कुछ भी नहीं है। ये क्या हो गया यार? चलो
मैं किससे मदद मांगता हूँ? ओह ये क्या हो गया? फ्रेंड्स मेरा गेम बंद हो गया था एकदम से। किससे मदद मांगता हूँ? अरे पहुंच गया। हाँ मैंने मदद मांगी है इससे। कहाँ गया ये रहा? फिर मैं ऊपर कैसे जाऊंगा फ्रेंड्स? चलो मैं पहुंच गया मैं तो। मगर फ्रेंड्स मैं ऊपर कैसे जाऊंगा? मैं ऊपर कैसे जाऊंगा? फ्रेंड्स पेट्रोल बिल्कुल नहीं है, एक घूंट है बस। मैं इसको कहीं और पहुंचा देता हूँ यार, मुझे कहीं और पहुंचा दो। ओह शुक्र नई ऐप आ गई। रोड हो गया। तो फ्रेंड्स चलो भाई यहाँ पर आ गया मैं तो। यहाँ पे मैंने इसको बोला पेट्रोल पंप, पेट्रोल मिल गया फ्रेंड्स। और स्टार्ट हो। पेट्रोल गिरा पेट्रोल। ओह माय गॉड पेट्रोल गिरा। पेट्रोल मिल गया फ्रेंड्स फाइनली। ट्रक को बंद करते। ओह माय गॉड फ्रेंड्स आज पता नहीं क्या हो गया मेरे डॉन को। पता इसकी तबीयत खराब हो गई, पता नहीं क्या हो गया फ्रेंड्स। फुल पेट्रोल हो गया। शुक्र। अपने डॉन को मैं अंडा खड़ी कर देता हूँ। देखो अंडर है नहीं, ट्रक को भारी कर देता हूँ। क्या अंडा कर दूँ? अंडर चलो फ्रेंड्स चलो ठीक है, मैं भाई बोल रहे अंडा कर लो। अंडा ही कर लेते हैं फिर ट्रक को। मेरा डॉन बारिश हो गई। आई लव यू डॉन। भाई शुक्र पेट्रोल भी आ गया था। गिरी होगी कि काप हो गई है अपन का लेट। तो फ्रेंड्स आपको मेरी सॉरी क्या तो फ्रेंड्स आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी है प्लीज़ सब्सक्राइब कर दें और बेल आइकन दबा के ज़रूरी जाना और लाइक कर लेना ठीक है। मैं तो बहुत ही सॉरी भाई मुझे जो मैं तो बहुत ही ठंड गया। मैं बंडे भी ले लूंगी आप। बारिश भी हो रही है, मेरा डॉन गया खड़ा हुआ और पेट्रोल भी यहाँ पर था भाई। तो फ्रेंड्स आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी है प्लीज़ सब्सक्राइब करके ज़रूर ही जाना, सब्सक्राइब करके। अल्लाह हाफिज़।